उठ रही है कि पहले वीक तो मिलेगा ही सिटिंग है ज़्यादा तो। उठ रही है। करो सेट अब, कौन करेगा? हाथ सही रखो, ये वाला लेफ्ट थोड़ा सा नीचे ले जाओ। हाँ ये आपको मोबिलाइज करना पहले। इनकी बॉडी हाँ ये मैंने आपको इसके हिसाब से दिक्कत ज़्यादा है। 2.3 कोई बात नहीं। आप ये करोगे तो ऑलमोस्ट ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाएगा पैरों में, लेकिन